Great shot, straight down the ground. Beautifully played. One bounce to the boundary for 4. Square cutting. On drive. Straight down. Beautiful. Whack that across. Yeah, attack. You know, जब लेफ्टीज करते हैं ना बैटिंग और स्टाइल में करते हैं, कितने क्लासिक लगते हैं. विनोद कांबली की आप बात ले लीजिए और अभी आपने देखा व्हाट अ ब्यूटीफुल ऑन ड्राइव स्ट्रेट अक्रॉस टू द बाउंड्री फॉर 4 रन्स. लेकिन इसके साथ साथ पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, क्योंकि देयर वर अ फ्यू, एक्चुअली देयर वाज ओनली 1 6. हैव अ लुक. There was only 1 6, but it was worthwhile. Came down the track and whacked it all over right field. क्या बोलूं मैं आपको, क्या बोलूं. जब कोई लेफ्टी एक सिक्सर मारता है तो उसकी बात ही कुछ अनोखी होती है. लेकिन लेट्स नॉट फॉरगेट कि रितेश की टीम यानी कि वीर मराठी ने बहुत कोशिश की है, बहुत अच्छी की है. अनफॉर्चुनेटली अ फ्यू मिसफील्ड्स, a few wides, a few extras. So this wasn't one which we should have expected. लेकिन doesn't matter. There were wickets और wickets के लिए ये देखिए. दर्शन beautifully. ये LBW था. There was a run out. जैसे कि आप देख सकते हैं कर्नाटका बुलडोजर ने बहुत ही बढ़िया बॉलिंग की थी और बहुत ही बढ़िया फील्ड में भी थी. जैसे कि मैंने आपसे कहा था, आउटफील्ड में उन्होंने बहुत ही तगड़ी फील्डिंग की थी. कैचेस विन मैचेस एंड लुक एट दिस वन, ब्यूटीफुल वन. ये थोड़ा डिफिकल्ट था, राइट फ्रॉम द सन आ रहा था एंड राइट एट द बाउंड्री. वेरी वेरी वेल डन. ऑफ कोर्स ये जो स्टंपिंग थी वो कुछ और ही थी. वेरी वेरी क्विक, वेरी निम्बल. एंड ऑफ कोर्स दिस वन वाज ऑल रिफ्लेक्सेस, just pure reflexes. Straight down his throat and this was the goal. और last wicket जो थी वो थी run out. You can't really blame them because they had to go for that run.